वेलकम बैक टू द व्लॉग। गाइज आज हम जा रहे हैं बाइक की सर्विसिंग करवाने। एम ऑयल चेंज होगा, एम ऑयल फिल्टर चेंज होगा और एयर फिल्टर चेंज होगा और मे बी गैस किट चेंज होगी क्योंकि एम ऑयल लीक कर रहा है थोड़ा बहुत बाइक में। तो चलते हैं गाइज, मिलते हैं आपको नीचे बाइक पे। तो करते हैं गाइज बाइक कोल्ड स्टार्ट वाले। सारा इंजन ऑयल लीक है गाइस, इधर फुल ब्लैक ब्लैक हो गया ना स्पॉट्स। देखो अभी बाइक स्टार्ट ही की, गर्म कितनी हो गई बाइक। होप वो शॉप आज ओपन हो जहाँ पे सर्विसिंग करवाते हैं बाइक्स की, वो बस आज ओपन हो। आज संडे है, हम रिस्क लेके जा रहे हैं उधर। ये देखो भाई यहाँ पे क्या मिला है। इसी प्रोजेक्ट का इसमें एग्जॉस्ट लगा है। कश्मीर में तो ठंडी पड़ रही होगी। हाँ यार, बस वही एक चीज़ मिस करते हैं इधर बस इसे बोलते भाई ल्यूब। चिपचिपा रहता है ये। खत्म हो गया ये। हाँ लोग पड़ा है। क्या बता रही है? बहुत ज़्यादा हल्का तेल है ये, बहुत वीक तेल। पानी बन गया है इसका ना, और इतना हल्का तेल है। अभी आपको हम अपना तेल दिखाते हैं जो हम यूज़ करते हैं ना बाइकों में। ये ऐसी अपना अप्रेलिया होगी, निंजा 1000 होगी, दूसरी बाइकों में बरतते हैं। जो चीज़ अपनी बाइकों में डालते हैं वही चीज़ आपकी में भी डालें। फिर उसके बाद आप देखना कैसा आपको लगा, कैसा रिव्यूज़ आया। आप हमें तो भाई ये है नया फिल्टर। ये क्या रहता है भैया? ये क्लच प्लेट के अंदर सो गाइस ये बहुत ज़्यादा गर्म है। एक पंखा लगा रहे फिर क्या आपको बहुत पैंट के कपड़े ये आगत टकलू बॉल ये एड फोर पे है ना, पर चलो कोई बात नहीं आता, कोई चक्कर नहीं, पर एड मैकेनिक यही है। हमें इन सब पे चैलेंज। पूरा ब्लॉग बना भाई ये विद रिसिप्ट के साथ। थैंक यू भाई। ओके भाई, थैंक यू भैया, थैंक यू। तो भाई आज फाइनली सर्विस भी हो गई बाइक की, बट यार बहुत गर्मी थी आज, बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी है इधर मोहाली। तो भाई हाथों के हालत देखो मेरे, जैसे मैं ही सर्विस कर रहा था बाइक की, ऐसी हालत हो गई। Okay then, I hope you like this vlog. Don't forget to like, share and subscribe to the channel.